Motola, motola. Oh, Japan.
Yeah.
फोटो आप लोग का लिए सर सर रखा है फोटो सर रखा है मेरे फोटो गेस्ट तो बना नहीं रहा हमको ही करना है सर मैं गेस्ट बना रहे हैं पानी का नल में भी तुम गए फोटो सर दिया
धुला लो हाथ को हफ्ता बदल आप देखिए आप इस तरफ से देखिए ओनली टू पैसेंजर इसको सर आप इस तरफ से देखिए दो पैसेंजर Thank you.
that's our chief guest, Honorable Deputy Chief Minister of Arunachal Pradesh, Shri Chamamin Sarji, who has traveled all the way from Ikanagar to join us. So I, on behalf of the organizing committee and Bali school family, extend my heartiest welcome to you, sir. We also have as our guest of honor, the Honorable Minister for Urban Development, Housing and Civil Supplies and Consumer Affairs, Sri Kamal Mohsan, sir. I welcome you. I welcome today's special guest, Honorable Information Commissioner Sri Gunjum Haldar, sir. I would also like to extend my warm welcome to other dignitaries who are present here to grace the occasion. Sri Tapan Rao, sir, Honorable MP, East Parliamentary Constituency. Sri Ninong Irin, Honorable Member 37th Pasighat West Constituency. Sri Kalim Moyam, Honorable Member 30th Pasighat East Constituency, who himself is the chief patron of this program. Srimati Boon Tang, Honorable Member 42nd Nambu Constituency. Sri Kangam Taku, Honorable MLA 40 Gekumari Constituency. Sri Kentorina, Honorable MLA 36 Nari Koyu Constituency. Sri Tomori Van, Vice Chancellor of Arunachal University. Sri Moti Dui Gao, wife of our Member of Parliament, Tapagao, sir. Sri Tamakapa, former Minister. Sri Taitaku, sir, Deputy Commissioner of Eastern District and Superintendent of Police, Jha, sir. I also welcome Sri Aratamu, Advisor to GCM. And I also extend my cordial welcome to the dignitaries on and off the dais, alumni of Balaji School who are present here, all the head of institute, officers, chief councillors and his council members, ZPC, ZPM and the members of Panchayat Raj, Gau Pura, Gau Puris, all the Ponam parties and the cultural troops, and all of you are present here. Let us make this occasion a historic moment and a memorable one for us. So I hope you all enjoy this program, and once again I welcome you all. I conclude. Thank you. Agampa Jai Hind. Obrigado, Felipe Andrá. Dedico o Guilherme a Moma, que a pedir do Guido com o Olo Vlega por Dulencia. So, a Vilan se Olo Buiu se para a Pundu Ina Manor com Bume del Coit a do Amaralho com o Olo Vlega por Dulencia. Thank you so much.
कराते रहना भी पॉसिबल फाइनेंस सेक्रेटरी को हम लाइ दू फाइनेंस सेक्रेटरी लोगों को साथ लाइ दू सर बोलो आदो बोलो तो आदि लोग नंबर आई पे तक्तुन तक्सोर कुमाए ग्राम है हिंदी लोग लेकोडा लुकुए को आज के हमारे प्लैटिनम जुबली समापन समारोह के इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित हमारे प्रदेश के बहुत ही चाहते माननीय उप मुख्यमंत्री श्री सौदानंद शर्मा जी विशेष अतिथि के रूप में आए शहरी विकास मंत्री श्री कमल मोसन जी इसी से देश के तौर पर आए हुए
हमारे बड़े भाई और ऑनरेबल आपके कमीशन मेंबर श्री गोजू भाईदा, ऑनरेबल एमपी पूर्वी अरुणाचल क्षेत्र का रोहित कफल गांव, हमारे इस जो प्लेटिनम जुबली सेलिब्रेशन है इसका जो हमको मार्गदर्शन दे रहा है, जो इसको संचालन कर रहा है चेयरमैन का तौर पे बाबू भाई राय, 36 नारी को के माननीय विधायक श्री अजय कंपोरिया जी, हमारे स्थानीय विधायक और इस सेलिब्रेशन का चीफ एक्ट्रॉन विवेकानंद मोयम, पुटीटू दामुक कॉन्स्टिट्यूंसी का विधायक आदरणीय अन्य भूमताई जी, रेस्पेक्टेड मिनी गुरीगांव वैभव ऑनरेबल एमपी मिस्टर पार्लियामेंट, ऑनरेबल एडवाइजर टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्टेट यही राहुल तपक, ऑनरेबल एमएलए ये कुमारिया विभिन्न कागम पत्रो, ऑनरेबल एडवाइजर ऑनरेबल डिप्टी चीफ मिनिस्टर विभिन्न अपताओ, ऑनरेबल एमएलए तकिसर और एक समय हमारा यहाँ का भी स्थानीय विधायक हुआ करता था विभिन्न नौमिनी जी, आज का दिन हमारे लिए बहुत खास और खुशी का दिन है। इस वर्ष बाल सेकेंडरी स्कूल अपना 77 का साल पूरा करने जा रहा है, हमारे स्कूल का ये वर्ष सफलतापूर्वक कार्यरत रहना हमारे लिए बेहद गौरव की बात है। समाज को आगे बढ़ाने में शिक्षा की बहुत बड़ी भूमिका रहती है, ये संपूर्ण अरुणाचल प्रदेश के लिए विशेषकर हमारे पासीघाट समुदाय के लिए गौरव और सौभाग्य रहा है कि सन 1946 से ही यहाँ के लोगों को आधुनिक शिक्षा प्रणाली के साथ जुड़ने का मौका मिल गया था। आजादी से पूर्व ब्रिटिश राज के अंतर्गत सन 1946 में बालक प्राइमरी स्कूल स्थापित किया गया, इसका नींव अबोर एजुकेशन स्कीम के तहत रखा गया था। इसका स्कूल का मूल उद्देश्य भारत के सुदूर इलाकों तक भी आधुनिक शिक्षा दीक्षा का प्रचार प्रसार कराना था, जनता के साथ संपर्क बनाने के लिए सरकार को एक सामान्य भाषा की आवश्यकता थी और इस कार्य को सफल बनाने के लिए जनता को शिक्षित कराना बहुत जरूरी था। अंग्रेज हुकूमत के बाद यह स्कूल स्वतंत्र भारत सरकार के अधीन आ गया, तब से आज तक ये स्कूल भारत सरकार के छत्र छाया में आगे बढ़ रहा है। समय के साथ यह हमारे लोगों के लिए बाहरी दुनिया से जुड़ने का सुंदर सटीक माध्यम बनता गया। बालक स्कूल से संबंधित अरुणाचल आर्काइव में मौजूद दस्तावेजों के अनुसार अधिक समुदाय का पहला शिक्षक या हो सकता है कि समस्त अरुणाचल प्रदेश का प्रथम शिक्षक होने के बाद भी उन्हें वो मान्यता तथा सम्मान नहीं मिला जिसका वो हकदार है। मैं आज इस साझा मन से अरुणाचल प्रदेश के सम्मानित सरकार और आज हमारे बीच आए हुए अरुणाचल प्रदेश के माननीय उप मुख्यमंत्री शहरी विकास मंत्री श्री कमलू मोसांग जी, आप सबसे मैं अनुरोध करता हूं कि इस विषय पर भी कभी विचार विमर्श करें। सन 1970 को लगभग दो सदियों के बाद इसे मिडिल स्कूल के रूप में अपग्रेड किया गया है। इस मिडिल स्कूल का उद्घाटन तब के भारत सरकार का मनोनीत डिप्टी मिनिस्टर फॉर फूड एंड एग्रीकल्चर स्वर्गीय डॉक्टर डाइंग रिंजे अपने कर कमलों से किया था। लगभग एक सदी बाद इसे सेकेंडरी स्कूल के रूप में फिर से उत्थान किया गया। सन 1982 के पासीघाट के ईस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट डिप्टी कमिश्नर राकेश मेहता जी ने इसका उद्घाटन किया। इतने सालों बाद भी कानूनी रूप से स्कूल का कोई निजी जमीन नहीं था, स्कूल के लिए ये एक बहुत बड़ी समस्या थी। 11 नवंबर 2001 को इस विषय में संबंधित एक भव्य बैठक का आयोजन हुआ। इस बैठक में स्वर्गीय गौतम योमसो जी ने पूरे गांव वालों के समक्ष अपनी पुश्तैनी जमीन में से 3.6053 हेक्टर स्कूल के नाम दान कर दिया था। इस बैठक में मुख्य समुदाय के
आदि कल्चरल एंड लिटरेरी सोसाइटी के पहला सचिव श्री ज्ञान तपक कोमुट, रिटायर्ड चीफ इंजीनियर और ओगामापुम जैसे सम्मानित व्यक्तियों ने अपने प्राथमिक शिक्षा बालक से ही प्राप्त किया था। इतिहास गवाह है, इन सब के बावजूद भी ये पासीघाट का पवन भूमि ने अरुणाचल प्रदेश को डॉक्टर दाई एरिंग गोल्गी बोते तालोम रुको, हमारे अरुणाचल का पहला ट्राइबल चीफ सेक्रेटरी मतीन झा जैसे अनेक सपूत दिए हैं। अरुणाचल प्रदेश के शुरुआती दौर से लेकर आज तक पासीघाट वासियों ने अपने प्रदेश की उन्नति के लिए सदैव अपना संपूर्ण योगदान दिया है। यह आज मेरा सौभाग्य है कि आज इस मंच से और आप सबके बीच में खड़ा होकर मुझे अपने सम्मानित पूर्वजों को याद करने का मौका मिल रहा है। लेकिन प्यारे भाई और बहनों, हम सबको उन लोगों को सिर्फ सम्मान पूर्वक याद करने से ही काफी नहीं है, याद करते हुए हमें उनके नक्शे कदम पर भी चलकर दिखाना होगा। माननीय उप मुख्यमंत्री जी, आपके बेहतरीन नेतृत्व पर हम सबको पूरा आस्था है। आप अपने दूरदृष्टि योजनाओं से हमारे प्रदेश को सफलता के अनेक शिखरों तक पहुंचाया है। और जैसे अभी हमने बालक सेकेंडरी स्कूल विजिट में हमने देखा है, ये जो अनसंग हीरोज का जो प्रोजेक्ट है, ये इसका नींव, इसका जो फाउंडेशन, एवरीथिंग हमारे माननीय डिप्टी चीफ मिनिस्टर का अपना वो है, अपना उसका वो है। तो आज हमारे ये बालक हम लोग के ओरल हिस्ट्री में अपना पूर्वजों से सुनता था समतुल्य यमसो ये सब का बारे, आज जो तीन ये हम लोग ने वह पूर्ण वाला जो चढ़ाया है उसका बारे हम लोग हमेशा ओरल हिस्ट्री में सुनता, कहानी में सुनता था। लेकिन इस बार हमारे राज्य का सरकार और माननीय उप मुख्यमंत्री के प्रबल नेतृत्व में हम लोगों को भी ये बालक एरिया को भी तीन अनसंग हीरोज मिला है, उसके लिए सर मैं आपको बहुत बहुत नमन करता हूँ। सर आप हमेशा पासीघाट के लिए और हमारे जगह के लिए हमेशा आपका हमेशा आशीर्वाद रहा है और मैं आशा करता हूँ आगे भी आपका कृपा हम सब के ऊपर रहेगा। अंत में मैं अपना भाषण को we won't release it now, there is a music that will start and then we'll together with the dancers we'll be releasing the balloon together. So I think the mega dance secretary would give me a signal. Chairperson Mrs. Karchak Dai, Vice Chairperson Oman Rome, Jamati Irin, General Secretary Okak Tomi, Advisor.
शहरी विकास मंत्री माननीय श्री कमलुंग मोसंग जी, स्पेशल गेस्ट वरिष्ठ अतिथि के रूप में अरुणाचल प्रदेश सरकार के सूचना आयुक्त माननीय श्री गुमजुम हायदर जी, तार्तीय विधानसभा क्षेत्र के विधायक माननीय श्री कालिंग मयंग जी, एमपी ताफरगांव जी, एमएलए रुबिन नीनोंग यरिन जी, एमएलए आशिकेत रेना जी, एमएलए कांगोंग ताकु जी, दलोक एमएलए नानेगुम, उसके बाद पूर्वी सियांग जिला के उप आयुक्त श्री ताई ताकु जी, पूर्वी सियांग जिले के पुलिस अध्यक्ष श्री सुमित कुमार झा जी, पीजेजे सीसी के चेयरमैन श्री ओएम दाय और उसके एग्जीक्यूटिव, और हमारे बालक स्कूल के हेडमास्टर श्री कालमीरी जी, दोनों विदिन पागिन क्रिमित कोला दिखा किने बालक सेकेंडरी स्कूल के उदिलों नीलों दो 25 अक्टूबर लोग के 27 अक्टूबर 2023 लोगों को लोगों बमनाम सो बालक सेकेंडरी स्कूल दलों के प्लेटिनियम जुबली सेलिब्रेशन कमिटी की दिया तुम्ही कुंपुआ रुमने कुकुआ
kudokuso filong na para mo mga dikoso nolung mulung takam regomiono ka ang puna takaman ane burma ako abang representi leader takam mo balik secondary school holong essential ceremony pa school to mo abo mugin pa dungin nila agam to mo उते तो हम तोरक सीरी नमो को काका में मागाम तो दलों में किन्नत काका में मुलुगे अगम लुना काका में लुरुबते ने लुटुडू दर नहीं मांग माये को ना मांगेना इधर को स्कूल के ओडे लोगों नोडू मुंडुसो मो स्कूल रोइंग आने वालों को बजट तो लम्बा है इन्हें मैं बोलूँ यार ये तकाम बोलूँ कंप्यूटर ने दिखा कौन कौनो सितुम्बा मुंबे मिला सीरियल देलो सिनेमा यारा पे नामने सीरियल देलो काफ़े बोलूँ के नाम से अधिक के नाम तकाम के नाम का उम्र आउट सीलो आये हो मुझे उसी का था कपने यार दूर 1946 साड़ी में तो पामा ना पे बहुत आदमी कितने युद्ध में लुप्पा रोल लुप्पा पोजी हो सिला रूम में लुप्पा पोजी हो सिला इस स्कूल सिनेमा मित्र निगमन कपूरन युवा कुंगुजों को नहीं दीला सभी ने तब आम आदमी को मालूम बालक स्कूल को आईवी स्कूल अब तो है इंटर रिलेशन स्कूल अब नाम को 1946 लोग बुली ला दलो मालूम है स्कूल का जो पुरी लोग आया हमने बाबूपा आने रामोली सर भी बदरों पे भगवान की दिनम आयु नल सरम बिला मलु को आयु में कर लेना कजब मलक लुपा से दुना अबू कुदेश जय कामु तमीरी ओबामापुम ओबामदाय सिया मिक्रियर से अमिक्यन कोलो केंको कोलायो ये का बोला कमिश्नर प्रेम सेक्रेटरी पहला ढूंढ रहा था देख रहा हूँ भगवान मुझे बजारों पे भगवान को appreciation the commission is about to commend Nick Greenwald for his contribution and accomplishment in the field of education department and being the first Illuminous education officer DBSE Sri Abhuk Mohan his son will be receiving the award his son Sri Abhuk Mohan is receiving the award And the next is Mrs. Asurgaard Patel. This certificate of appreciation and recognition is awarded to alumni Mrs. Asurgaard. And then we have next, Lev Oyanyonso. Lev Oyanyonso. This certificate of appreciation and recognition is awarded to alumni Lev Oyanyonso for his contribution, accomplishment in the field of art and culture. She Oyanyonso, his son will be receiving that award. Upon your soul, this certificate of appreciation and recognition is awarded to Elevator Sri Upon Your Soul, SP retired Superintendent of Police, for his contribution and accomplishment in the field of police in 1946. He will be coming to receive his award, his son, accompanied by his son, Sri Kamanja. A living alumni of Romans and Shimati Opit Moyan. This certificate of appreciation and recognition is awarded to alumni Shimati Opit Moyan for accomplishment in the field of social roles and first aid student of Romans Secondary School by Manak Fetusi. As chief counselor for his outstanding contribution in public services and being the first chief counselor of Pasigal Municipal Council, Ramanfair, ex-JPC for his outstanding contribution in the field of social rights.
world to be the first and only Jeddah Peace in East Seattle District in the year 2013-18. He himself will be receiving the honor. So they said, thank you, sir. Dr. Omid Mohan, the certificate of appreciation and recognition is awarded to alumnus Dr. Omid Mohan as patients retire for his outstanding contribution and accomplishment in the field of medical profession and making this possible. Dr. Omid Mohan. GPM, GPC, Chairman, Organizing Secretary, Executive Members of the Platinum Jubilee Celebration, Landowners, retired officers, former MLA, Big Tower, Alumni of Balak Secondary School, Chairman School Management Committee with Bani Parme, Headmaster, teachers and students of Balak Secondary School. Jada Samay Ve Ne Lunga, Lekin Honorable Deputy Chief Minister and Honorable Minister Yudi or Amara. जो स्पेशल गेस्ट के रूप में आए उनको मैं जी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि ऐतिहासिक सेलिब्रेशन प्लैटिनम जुबली सेलिब्रेशन में आप यहाँ आकर हमारा जो अभी एलुमनाई को अवार्ड भी किया ये स्कूल से जो प्रीवियस स्पीकर ने बताया जो ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी ने बताया क्योंकि दिस इज द फुटप्रिंट of the Adi Society. Yes, to say, worker, काफी अच्छा citizen निकला जो हमारा state. इस journey का बारे में और history का बारे में इतिहास का बारे में बालक स्कूल का इतिहास का बारे में और आपका इसका लेगेसी के बारे में इतना सुंदर से बताया ये हमारे लिए बहुत एक प्रोत्साहन का बात है नए पीढ़ियों के लिए एक बहुत बड़ा एक प्रोत्साहन का बात है वाकई में मैं कहता हूँ आते ही हमें इतना सुंदर से प्राय प्राय हाफ एक किलोमीटर पूनम डांस करके हमें स्वागत किया ऐसा स्वागत आप कहीं देखने को नहीं मिलता अरुणाचल प्रदेश में ही देखने को मिलता है हॉस्पिटैलिटी वी आर सेकंड टू नन वी आर सेकंड टू नन वी आर फर्स्ट अरुणाचल प्रदेश में कहीं भी जाओगे हॉस्पिटैलिटी देखने को मिलेगा तो मैं तहे दिल से नमन जी को और यहाँ पर जन सेलिब्रेशन कमेटी और बालक के स्थानीय लोगों को मैं तहे दिल से धन्यवाद देता इतना प्यार सम्मान आपने हमें दिया है हमारे कई यहाँ पिछले जो बैठे हैं सभी को दिया है ये तहे दिल से मैं धन्यवाद देता हूँ और 14 जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बन गया है उनका इनोग्रेशन और जो बनने वाला है उसका फाउंडेशन स्टोन लेने का मौका मुझे दिया है और पंडित माता जी को दिया है मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ साथ ही साथ आपके जो लैंड ऑनर है उनका बेटा यहाँ है उनका बेटा मैं उनका बेटा को भी बधाई देता हूँ मंगल जमसो जी मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ मंगल जमसो जी तो उनको भी श्रद्धांजलि देने के लिए आप लोगों ने मौका दिया है और हमारा अनसंग हीरो जो है खो दिया रहा हम जानते थे जानते हुए भी खोया था खोया था आप सभी को मन अब महसूस कीजिए हम जानते थे एनोवाल कौन नहीं जानते थे आप निनु नसाकर कौन नहीं जानते थे एनलो खमती वार कौन नहीं जानते थे लेकिन वो धसा हुआ था
क्योंकि मोदी जी ने हमें मौका दिया कि आज के अनसंग हीरोज हमारे वीर पुरुष जिन्होंने अपना जीवन कुर्बानी दिया हमारा लिए, उनको उद्धार करो, उनका निकालो और हमको आजादी का महोत्सव में हमको उद्धार करने के लिए मौका मिला। उद्धार तो क्या, हम उनका मेमोरियल प्लेग भी बनाया, अभी हम मेमोरियल प्लेग में जाकर श्रद्धांजलि दिया। ये हमारे 200 से ज्यादा हम अनसंग हीरो ढूंढ के मिला है, हमारा ये हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन के देखिए है। जब पेट्रोटिज्म जी ने कहा है हमारा में है पेट्रोटिज्म, इफ यू टॉक टू एनीबॉडी यू से दैट पेट्रोटिज्म इज इन माय ब्लड इन द ब्लड ऑफ अरुणाचल आई कैन वेरी प्राउडली जीना काम के बोल सकता हूँ कि आप मत बोलो पेट्रोटिज्म का हमारा में, हमें मत सिखाओ पेट्रोटिज्म हमारे भी अरुणाचल में है। और वो पेट्रोटिज्म वो हमारा जो जो है हम उनको उदाहरण भी दे सकते हैं, हम विद डेटा हम उनको बताते हैं, विद रिकॉर्ड विद हम आर्काइवल रिकॉर्ड हम बता सकते हैं, वी हैव अ वेरी रिच आर्काइवल मटेरियल इन आवर है ये अनसंग हीरो कमिटी तो सबसे रिच हिस्ट्री वी हैव टुडे तो हमारा लिए बहुत गौरव का बात है आज का। तो ये स्कूल का जाने तो उस जमाने में कैसे शुरू हुआ, आपका यह जो आप जो बताया है हमको जो पवन भाई जी ने और सभी ने बताया है कि जो मार्टिन टंकू जैसा जो पूरा पास स्कूल था आज नहीं है वो हमारा बीच में, और हमारा पवन भाई जैसा नहीं है ओबामा अपन आज ओबामा अपन जी है हमारा बीच में, फिर ओमन मोहन जी नहीं है, फिर हमारा बीच तनी एरिंग जी आज, तो इन लोगों ने इसमें पढ़ के किया है। वी हैव टू अंडरस्टैंड, वी हैव टू रिकॉग्नाइज द लीगेसी द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ पास्ट पीपल ऑफ दिस स्कूल एंड इट इज अ लेसन फॉर अस, हमारे लिए एक लेसन का बात है। मैं तो नए पीढ़ियों को बात करूंगा, नए पीढ़ियों के लिए कुछ बात कहना चाहूंगा, न्यू जनरेशन उनके लिए मैं कुछ बात करना चाहूंगा, दिल का बात करना चाहूंगा। मैं जब पढ़ा था सुनपुरा में स्कूल नहीं था अरुणाचल प्रदेश नदी का उस पार आसाम था, एक प्राइमरी स्कूल था। 1956 से मैंने शुरू किया पढ़ाई, 1956 से शुरू किया वो स्कूल, 96 शायद वो स्कूल भी 46 में शुरू हुआ पता नहीं है, लेकिन मैं अभी भी कभी जाता हूँ सुनपुरा में नदी पार होके जाता हूँ आसाम में, छोटा सा स्कूल है उसका सामने देख के मैं आई जस्ट गो बैक टू माई मेमोरी लैंड, पुराना जमाना को याद करता हूँ। मैं जब छोटे से था क्लास 1, 2, 3 में पढ़ते थे उस स्कूल में, मुझे क्या दिया क्या नहीं दिया, उन टीचरों को याद करता हूँ जो नहीं है इस दुनिया में, बहुत मर गया और बोला है नहीं है, मुझे क्या सिखाया क्या नहीं सिखाया। तो इस बार में स्कूल नहीं था, पिताजी ने फिर एक प्राइवेट स्कूल अपना बनाया, बाद में गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किया। तो अभी तो स्कूल बोलो कॉलेज बोलो यूनिवर्सिटी बोलो इंजीनियरिंग कॉलेज बोलो बहुत ज्यादा हो गया हमारा, बहुत से उस जमाने हमारा अपॉर्चुनिटीज नहीं था, हम किलोमीटर के किलोमीटर पैदल जाके पढ़ने के लिए जाते थे, आज आपको एक कदम जाते ही स्कूल मिलता है, दो कदम जाते ही स्कूल मिलता है, इतना स्कूल हो गया। तो आप बहुत सौभाग्यवान हो, यू आर द लकी लोग, आपका प्लेटफॉर्म भी है आज सीखने के लिए जानने के लिए प्लेटफॉर्म, हमारे लिए तो प्लेटफॉर्म नहीं था। मैं जब घर जाता हूँ शाम को मैं दो बेटा को बुला लेता हूँ, आओ थोड़ा बात करेगा तो तुम दोनों से, जब बात करता हूँ तो मुझे एक चीज महसूस होता है, ये दोनों तो मेरे से बहुत ज्यादा मैच्योर थे, तो मैं नहीं मानता हूँ लेकिन ये ज्यादा मेरे से इंटेलिजेंट है। उस जमाने मेरा अपॉर्चुनिटी नहीं था,
तो उन दोनों का तो बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, अपॉर्चुनिटी मिल गई। तो प्लेटफॉर्म आजकल बहुत ज्यादा है, ये प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करो आप लोग। आजकल ट्रांसपेरेंसी का जमाना है, नौकरी मिलने के लिए बहुत अपॉर्चुनिटी है। नौकरी जितना है आप लोगों को ही मिलेगा, किसी और को नहीं मिलेगा, लेकिन नौकरी जितना है वही मिलेगा। और नौकरी मिलने के लिए पहले क्या था, करप्शन था, घूस दे के पैसा दे के नौकरी मिलता था, चुपचाप करके नौकरी देता था। आजकल वो जमाना नहीं है, आज SSB हो गया। SSB के जरिए से आपको इंटरव्यू देना ही होगा, पास करना ही होगा तभी। तो जितना भी गरीब दुखियारी का बच्चा है, अगर वो अच्छा होगा तो मैं ले। पहले तो गरीब दुखियारी का बेचारा और सब्जी बिक्री करने वाला, चावल बिक्री करने वाला लड़का लेकर मिलता ही नहीं था, पैसा देने नहीं सकता, घोष देने नहीं। आजकल तो ईटानगर का जो रास्ते में जो सब्जी बिक्री करना, चावल बिक्री करना, उनको भी IS मिलता है, उनको भी उनको भी SSB में नौकरी मिलता है, उनको भी अरुणाचल पब्लिक सर्विस कमीशन में नौकरी मिलता है। इस तरह का एक अपॉर्चुनिटी आया है। करप्शन भी बंद करने के लिए हम लोग कोशिश किया है कि करप्शन बंद होना चाहिए, एक ट्रांसपेरेंसी आना चाहिए। और सबको तो नौकरी नहीं मिलेगा, ये भी जानता हूँ, कोई कोई सोचा होगा सबको तो नौकरी नहीं मिले। तो जिसके लिए नौकरी नहीं मिलने का है, जो गाना गाने में रुचि है, वो भी तो अरुणाचल इंडियन आइडल में जाके क्या यहाँ का लड़का है, तू है टंगू लड़का है, तू है, वो तो टॉप 16 में चला गया। ये अपॉर्चुनिटी हम लोग ने दिया है, इसलिए वो पहुँच गया वहाँ। गाने वाले के लिए भी है, खेलने के लिए ही है। देखिए खेलने के लिए इतना, मैं तो ईस्टर्न पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी का सभी MLA को बोलूंगा कि अभी हम खेल कूद में हमारा बच्चों को ध्यान आकर्षण करना चाहिए। हम हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में खेलने का सुविधा देना चाहिए। ईस्टर्न पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में खेल कूद ज्यादा से ज्यादा कर, वेस्टर्न पार्लियामेंट्री का लड़का मिलता है, हमारे गौरव की बात है। उनका कठिन परिश्रम है, प्लेटफॉर्म भी है, लेकिन हमारा यहाँ में थोड़ा प्लेटफॉर्म को मैं मानता हूँ। तो ये प्लेटफॉर्म हमको देना, खेलकूद में भी है, फिर लिखने में जो जो लिटरेसी में ज्यादा है उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है। लिटरेसी सोसाइटी है हमारा, सभी प्रकार का अपॉर्चुनिटी है। तो ये अपॉर्चुनिटी आप सपना देखते हो, आप सोचते हो मैं डॉक्टर होऊंगा, मैं इंजीनियर होऊंगा, मैं टीचर होऊंगा, मैं IAS ऑफिसर बनूंगा, तो उनके लिए भी आपका कोचिंग है, सब कुछ है। तो ये अपॉर्चुनिटी आप लो। ये बालक जो है स्कूल वही सिखाया आपको, यहाँ से IAS ऑफिसर बन के निकला है, चीफ इंजीनियर बन के निकला है, पुलिस ऑफिसर बन के निकला है। ये हमारे लिए बहुत बड़ा एक लेसन है, हमारे लिए एक शिक्षा है। तो इस तरह का जो हमारा जो अरुणाचल का डेवलपमेंट उस समय से लेके अभी तक हमारा जो जर्नी है, 75 years ऑफ आवर जर्नी, सच्चे रिच हिस्ट्री में नाम साई है। तस्सम में पासीघाट से 2 घंटा लगता है, कानूबारी से 2 घंटा लगता है, तो 2 घंटा से तो ज्यादा लगता ही नहीं है सर से। तो ये एकदम बीच में है। और सबसे अच्छा है कि इस बार पार्लियामेंट में पहुंचे कम्युनिकेशन, आज एयर कम्युनिकेशन तेजी एकदम नजदीक है, मोहन बड़ी एकदम नजदीक है, डबल लेन हाईवे आ चुका है, रेलवे तक आ गया है, अभी पसरामपुर तक आएगा, पासीघाट के ऊपर तो आ ही चुका है। पासीघाट का जो बात बोलूँ, पासीघाट में मैं ढूंढते ही पुराना याद आ गया। मैं इसलिए लोगों को कहता हूँ, मैं गवर्नर को भी कहा हूँ कि पासीघाट, मैं जब पड़ता था पासीघाट पहुंचने में मुझे 2 दिन लगा। मैं जब घर से निकलता हूँ बस में, तो पहले जो पानी से फेरी से आना होता है ढोला पर, ढोला से क्रॉस करके फिर सदिया से, ढोला से सदिया से क्रॉस करके ढोला, ढोला से फिर डिब्रूगढ़ आते आते शाम हो जाता है। फेरी तो सुबह 8 बजे चला जाता है, रात को कुसुम होटल बैठना होता है, फिर सुबह 7 बजे उठ के 8 बजे के फेरी को मोहना घाट फेरी पकड़ने जाना होता है, फिर 8 बजे उठेगा, 9 बजे उठेगा, फिर 3 बजे 4 बजे 9 घंटे चलाने करने के बाद वो इधर घाट पहुंचेगा, तो फिर तारणी दामा जी के पास रेडी है।
बस में ढूंढते ही बड़ा साधन लो बिली सिगरेट सुख की बात करता वो मेरे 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 उस समय फिर कॉलेज में आएगा दोस्तों को मिलेगा मेरा रूम में दो यादव जी थे ये हमारा चंद्र रीना जी लोग वहां में थे तो हम लोग एक साथ थे कॉलेज पहुंचते ही इतना अच्छा लगता है फिर पहुंचते ही बोलता चलो फिर वहां में दीदी होटल में जाएगा फिर दीदी होटल आ जाता है यहाँ मालपुआ खाते हैं चाय पी के फिर वापस जाते हैं तो इस तरह का मेमोरी था तो आजकल तो पासीघाट में एयरपोर्ट बन गया है रेलवे आ गया है स्मार्ट सिटी बन गया है आपका सब ब्रिज नदी के ऊपर ब्रिजेस बन गया है सिसरी ब्रिज बन गया है आपका दीवान नदी में ब्रिज बन गया है वही नदी के ऊपर ब्रिज बन गया है डॉक्टर भूपेन हजारिका का सेक्टर बन गया है जीवन कितना खुशहाल हो गया पासीघाट का मत बोलो पासीघाट का फ्यूचर बहुत ज्यादा है पासीघाट की डेवलपमेंट को रोकना नहीं है और आगे बढ़ने जैसे आप मछली जब पालते हैं फिश पॉन्ड में बड़ा मछली तो नहीं खाते हो छोटे मछली